अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हमारे पास ये एक 14 इंच का चाइना का टीवी है। इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये रेड लाइट शो करा रहा है, ना तो इसके ऊपर रिमोट काम कर रहा है और ना ही इसके जो फ्रंट वाले टच हैं वो तो ख़राब है और ना ही ये काम करते हैं। तो आज हमने इसका ये जो रेड लाइट का फॉल्ट है वो निकालना है कि हमारे टीवी की क्या चीज़ ख़राब है जिसकी वजह से ये हमारा टीवी रेड लाइट शो करा रहा है। टीवी को ओपन कर दिया है और जो हमारा सबसे पहला काम होता है वो हमने इसके वोल्टेज चेक करने होते हैं कि हमारे टीवी की पावर सप्लाई की क्या वोल्टेज सभी ठीक आ रहे हैं या कि इसको वोल्टेज का भी कोई मसला है। तो क्योंकि हमारे टीवी की सप्लाई तो ऑन हो रही है क्योंकि ये रेड लाइट शो करा रहा है। और उसके बाद अब हमने इसके वोल्टेज चेक करने हैं कि इसके क्या सभी वोल्टेज पूरे हैं, इसको कोई वोल्टेज का मसला है या कोई और चीज़ ख़राब है जिसकी वजह से ये हमारा टीवी सही तरह से काम नहीं कर रहा, ऑन नहीं हो रहा। तो ये है हमारा डायोड 110 वोल्टेज वाला। यहाँ पर इसके 110 वोल्टेज आने चाहिए और इसका कैपेसिटर होता है 160 वोल्टेज वाला। और उसके बाद ये हमारा होता है 25 वोल्टेज वाला डायोड, इसका कैपेसिटर होता है 35 वोल्टेज का। और उसके बाद ये हमारा होता है कैपेसिटर, इसको 16 से 25 वोल्टेज का लग सकता है और इसके वोल्टेज होते हैं 10 से 11 से 12 वोल्टेज। और ये हमारा होता है ऑडियो का और इसके वोल्टेज होते हैं 15 से 16 वोल्टेज और कैपेसिटर होता है इसका 25 वोल्टेज का। तो अब हम इसको पावर देकर वोल्टेज चेक कर लेते हैं और उसके बाद आगे हम इसकी चेक करेंगे वोल्टेज के बाद इसकी क्या कोई और चीज़ भी ख़राब है कि वोल्टेज का ही मसला है। तो पहले हम इसके वोल्टेज चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसके 114 वोल्टेज आ रहे हैं, ये ठीक है। और उसके बाद ये हमारे लिए 25 वोल्टेज, ये भी ठीक है, 25 भी ठीक आ रहे हैं वोल्टेज। और उसके बाद ये है हमारा 8 वोल्टेज आ रहे हैं, जबकि यहाँ पर इसके 11 वोल्टेज आने थे। इसके 11 से 12 वोल्टेज आने थे, तो यहाँ पर इसके वोल्टेज 8 आ रहे हैं। और उसके बाद ये हमारे जो होते हैं ना वोल्टेज, ये हमारे जंगल सिस्टम आईसी को जाते हैं, 5 और 9 बनते हैं इसके वोल्टेज आगे जाकर। और ये हमारे ऑडियो के 14 आ रहे हैं। तो बाकी हमारे वोल्टेज सभी ठीक हैं, इसको सिर्फ वोल्टेज हमारे जो रेगुलेटर के हैं उनका मसला है। और उसके लिए हमारा ये दूसरा, नीचे से ये दूसरा बनता है और ऊपर से ये तीसरा हमारा डायोड बनता है। तो अब हम इसका कैपेसिटर चेंज करेंगे क्योंकि वोल्टेज ये निकाल रहा है। अगर ये निकाल ना रहा होता तो फिर डायोड का मसला हो सकता था, क्योंकि ये वोल्टेज निकाल रहा है। और आगे इसका ये जो कैपेसिटर है ये थोड़ा सा ख़राब भी है, क्योंकि कैपेसिटर ने अपना काम करना होता है फिल्ट्रेशन का, और ये हमारा कैपेसिटर फिल्ट्रेशन का काम नहीं कर रहा। ये आप देख सकते हैं, ठीक है जी। ये ऊपर से ख़राब हो चुका है, खोल चुका है। और अब हम इसको चेंज करते हैं। अगर इस कैपेसिटर की वैल्यू चेक की जाए तो 470 UF 16 वोल्टेज में है। और अब हमारे पास ये एक 1000 UF का कैपेसिटर है 16 वोल्टेज में। तो अब हम इसको लगाएंगे।
और अब हम इसको पावर देंगे। तो ये अब आप देख सकते हैं इसके 11 वोल्टेज आ चुके हैं, 11.8 वोल्टेज। और अब हमारा ये टीवी ऑन हो गया है। तो आज की थी हमारी ये वाली वीडियो। अगर पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कीजिए। अल्लाह हाफिज़।